देखो इतना धूप उठा है, अच्छा से गाड़ी में बैठ भी नहीं सकता है थोड़ा टाइम। एसी चला के रखा है तब भी काम नहीं कर रहा है। और कल इतना बारिश दिया है, मेरा गाड़ी का नंबर प्लेट भी चला गया। आप लोग देखा है शायद, हम दूसरा जो अपलोड किया है वो इसमें नंबर प्लेट नहीं है, दिखाई देगा आप लोग को। और आज तो पूरा सरप्राइज जैसा दिया है ना, धूप बारिश के बदले धूप।